नमस्कार दोस्तों, अगर आप ठंडियों में सर्दी जुकाम खांसी की समस्या से परेशान हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू उपाय। आपको जो है तुलसी की पत्ती लेना है। 15 से 20 तुलसी की पत्ती ले लें और उसका आप काढ़ा बना लें। 1 कप पानी में पत्ती को डालकर काढ़ा बना लें और आप उसका सेवन सुबह शाम करें। अगर आप ऐसा 2 से 3 दिन करते हैं तो आपकी सर्दी जुकाम की समस्या दूर होगी, खांसी की समस्या दूर होगी और आपका जो है शरीर स्वस्थ रहेगा। यह आपके इम्यूनिटी को बढ़ाएगा, रोगों से लड़ने की क्षमता को जो है बढ़ाएगा। जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।